नमस्कार, मैं प्रिया शर्मा। आप देख रहे हैं खबरनामा। इस बार की दिवाली दिल्ली वालों के लिए एक बड़ी राहत की खबर लेकर आ सकती है। मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता ने घोषणा की है कि दिल्ली सरकार सुप्रीम कोर्ट से ग्रीन पटाखों की अनुमति के लिए लिखित आग्रह करेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि दिवाली भारतीय संस्कृति का सबसे बड़ा धार्मिक पर्व है और दिल्ली के करोड़ों लोगों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए सरकार ने ये कदम उठाने का फैसला किया है। रेखा गुप्ता ने साफ किया कि सरकार जन भावनाओं और पर्यावरण संरक्षण दोनों के बीच संतुलन बनाए रखने की पक्षधर है। उन्होंने कहा, हमारी सरकार परंपराओं का सम्मान करते हुए प्रदूषण नियंत्रण के प्रति पूरी तरह प्रतिबद्ध है। सरकार ने यह भी कहा कि केवल प्रमाणित और अधिकृत संस्थाओं द्वारा निर्मित ग्रीन पटाखे ही जलाने की अनुमति दी जाएगी। इसके लिए संबंधित विभागों से सख्त निगरानी रखी जाएगी। दिल्ली सरकार सुप्रीम कोर्ट को आश्वस्त करेगी कि सभी दिशा निर्देशों और मानकों का पूर्ण पालन किया जाएगा। देखिए, मेरा पर्सनली भी मानना है और सरकार के सभी प्रतिनिधि भी ऐसा सोचते हैं कि दिल्ली की समस्या अपनी जगह है और उसके लिए काम करना एक समाधान है, परंतु दिल्ली के और देश के करोड़ों लोग जो धर्म प्रिय हैं, जिनके लिए दिवाली एक बहुत बड़ा त्यौहार है, भावनाओं से जुड़ा है, प्रभु राम की वापसी से जुड़ा है, ऐसे में मैं ये समझती हूँ कि उन्हें ये अनुमति मिलनी चाहिए, चाहे ग्रीन क्रैकर के रूप में मिले, ताकि वो अपने त्यौहार को अच्छे से मना सकें। और दिल्ली सरकार भी इसको लिखित रूप में माननीय कोर्ट के समक्ष अपनी इच्छा जाहिर करेगी कि सरकार अब पूरी तरीके से अपनी जिम्मेवारी पॉल्यूशन के प्रति रखती है और उसे निभाएगी भी, परंतु देश और दिल्ली सभी लोगों को ये अनुमति मिले कि इस त्यौहार पे वो अपनी खुशियों को जाहिर करने के लिए ग्रीन क्रैकर्स का इस्तेमाल कर सकें।